अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा ये 17 इंच का टीवी है। इसमें ये फॉल्ट है, स्क्रीन के ऊपर सभी लहरें ही लहरें हैं। अब हम इसको खोल के अंदर से चेक करेंगे इसमें कौन सा फॉल्ट है कौन सा नहीं। ठीक है, मेरा नाम मोहम्मद अल्ताफ़ और मेरे चैनल का नाम है स्टार अल्ताफ़। सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को दबा दें। टीवी को ओपन कर लिया है। अब हम इसको किट को उल्टा करके वो इसके वोल्टेज चेक करेंगे, इसमें कौन से हिस्से में फॉल्ट आ रहा है कौन से हिस्से में नहीं आ रहा। ठीक है जी, ये हमारा 17 इंच का टीवी है। भाई ने हमने इसका फॉल्ट ट्रेस कर लिया है। इसमें फॉल्ट ये है कि हमारे जो वोल्ट है ना 180 वाले वो कम दे रहा है। वो मैं आपको बताता हूँ, चेक कराता हूँ मीटर के ज़रिए। ये इसके 180 वाली पॉइंट है, वो देख लें 97 वोल्ट आ रहे हैं। जो इसके 110 हैं वो पूरे आ रहे हैं 117-18 वोल्ट। ठीक है जी, इसका फॉल्ट ये है कि इसमें जो फ़िल्टर है ना 180 वाला, यहाँ पर ये वो वाला इसका फ़िल्टर ख़राब है। ये जो 180 वोल्ट होते हैं यहाँ वाले, ये वोल्ट इसके इस गन पर भी आते हैं, यहाँ पर तीनों गन पर, इस पर और इस पर, इन तीनों पर ये वोल्ट आते हैं 180 वोल्ट। ये ऐसे जा रहे हैं यहाँ से 180 ऊपर लिखा हुआ भी है। जूम करने से आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर 180 आ भी रहा है इस पॉइंट पर। अब मैं इसका फ़िल्टर चेंज करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। अब हमने ये फ़िल्टर निकाल लिया। ये आप देख सकते हैं 250 वोल्ट बाई UF ये यहाँ से निकाला है। ठीक है जी, ये 180 वाले पिन इसकी ये। अब हम इसका ये नया लगाएंगे। ये अंदर से ये ख़राब है, नज़र आ रहा है, देख रहे हैं आप। इसमें ये फॉल्ट था टीवी में। अब हम इसको लगा कर फिर दोबारा चेक करते हैं। हमने ये फ़िल्टर निकाला था इस जगह से, ये हमारा 180 वाला हिस्सा। ठीक है जी, यहाँ पर हम और एक फ़िल्टर लगाएंगे। अब इस जगह से हमने ये फ़िल्टर निकाला। अब हमने फ़िल्टर इसमें लगा दिया है, आप देख सकते हैं। अब हमने ये लगा दिया है, आप देख सकते हैं। इसे फ़िल्टर भी कहते हैं और कैपेसिटर भी कहते हैं। ये एक चीज़ के दो ही नाम है, फ़िल्टर और कैपेसिटर दोनों एक ही है। हमारे इस फ़िल्टर लगाने के बाद अब हमारा टीवी ठीक हो चुका है। ये आप फ्रंट से देख सकते हैं। पहले इस पर सफ़ेद लहरें आ रही थी। ठीक है जी, अब आप देख सकते हैं हमारा टीवी भी क्लियर चल रहा है। ठीक है, तस्वीर में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। टीवी अब हमारा मुकम्मल हो चुका है जी। ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़।